दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल एजे आयुर्वेदा में। और आज मैं आपको बताऊंगा क्या आपको खांसी है, जुकाम है और बहुत ही भयानक, जो कैसे भी जा नहीं रहा है। काफ़ी दवाइयां ले चुके हो आप और काफ़ी ट्रीटमेंट ले लिया लेकिन जा नहीं रहा है। अगर मैं आपको छोटा सा एक ट्रीटमेंट बता दूं और घर पे ही मिल जाए, वो कैसा रहेगा? बहुत अच्छा रहेगा ना। इतना ज़बरदस्त ट्रीटमेंट है कि अवर्णीय है, बहुत ही ज़बरदस्त है। एक बार करोगे एक खुराक में, कहीं जा रहे हो, कहीं बाहर जा रहे हो और खांसी से बहुत परेशान हो, जुकाम से नाक टपक रही है, बहुत परेशान हो, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है हमारे पास, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं जो वीडियो डालता हूँ उनका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और चलिए तो बताता हूँ मैं। देखो, सबसे पहले आपको काली मिर्च 2 नग, मतलब 2 दाने काली मिर्च के लेने हैं, और 1 लौंग का जोड़ा, मतलब 2 नग, 2 लौंग के लौंग, 2 काली मिर्च, 2 लौंग, और थोड़ी सी लगभग इतनी हल्दी डाल के कूट लो। कूट के उसे हल्का भून लो। कूटने के बाद तवे पे थोड़ा भून लो। जब भुन जाए, हल्की हल्की थोड़ी गरम हो जाए और भुन जाए, तो गरम गरम ही शहद में मिक्स करके चाट लेनी है। शहद में मिक्स करके चाटोगे, लगभग 2 से 3 मिनट के बाद आपकी खांसी का पता नहीं चलेगा कहाँ चली गई, और आप खुश हो जाओगे कि वाह क्या ज़बरदस्त नुस्खा है। मैंने यूज़ किया, मैंने हेलो पे काफ़ी लोगों को बताया, उन्होंने यूज़ किया, तो मैंने कहा चलो ये बता दें आप लोगों को। बहुत ही अच्छा नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त है। आप यूज़ करोगे तो आपको बहुत लाभ मिलेगा। और सांस के बारे में सबसे अच्छा सांस के बारे में सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है आपका। सबसे पहले अदरक ले लो आप। अदरक का रस निकालो। कैसी भी सांस हो, जैसे वात पित्त कफ जनित, त्रिदोषज हो, सन्निपाती हो, कैसी भी हो, सब में ये सब में काम करता है। तो आपको क्या करना है, आपको अदरक लेनी है। अदरक लेके और उसका रस निकाल लो। उसके साथ साथ आप अड़ूसा ले सकते हो। अड़ूसा, जिसे बासा बोलते हैं, बासा अड़ूसा हर जगह मिल जाता है। आप नेट पे सर्च करोगे मिल जाएगा, दिखाई दे जाएगा किस तरह का होता है। हमारे यहाँ होता नहीं है, होता है लेकिन आप कहाँ दिखाएं, कहाँ जाएं आपको दिखाने। तो आप नेट पे सर्च मार लेना तो मिल जाएगा आपको। तो अड़ूसा और अदरक दोनों का 2 अड़ूसे के पत्ते, उनका रस निकालो, और थोड़ी सी अदरक कूट के उसका रस निकाल के उसमें 1 चम्मच शहद मिला के और पी जाओ लगातार, रोज डेली। कम से कम कितनी भी पुरानी, अगर मैं कहता हूँ अगर 10 साल पुरानी सांस है, 1 महीने यूज़ करो ले, 1 महीने में ख़त्म हो जाएगी। कोई दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फिर देखो, ऐसा होता है, मैं सच बताऊं तो कभी कभार अपने हाथ के नुस्खे काम नहीं करते, ऐसा होता है। हमारे साथ भी ऐसा होता है। मैं खुद बनाता हूं और खुद ही यूज़ नहीं कर सकता। खाता हूं लेकिन कुछ लाभ नहीं होता, फिर मुझे अंग्रेज़ी दवाई लेके आनी पड़ती है। तो यही है। तो अगर वैसे आप इसे यूज़ करो, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट, बहुत ही अच्छा लाभ करेगा आपको, बहुत फ़ायदेमंद है। बाकी अगर कोई समस्या है, कोई बात है, कोई आप हमें बताना चाहते हैं, हमसे पूछना चाहते हैं, तो आप बेझिझक आप हमसे फ़ोन कर सकते हैं। मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये यूज़ करो आप, ये नुस्खा जो बताया ये यूज़ करो, बहुत ही लाभदायक। एक बार यूज़ करोगे आप कहोगे बहुत बढ़िया नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त नुस्खा। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं, अब मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है अगली, मैं अभी बनाऊँगा, यहीं पर सोच के आया हूँ। बहुत अच्छी वीडियो।